हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल मेडिसिन नॉलेज जोन में। आज हम बात करेंगे डाबर हनी टच मधुवाड़ी के बारे में। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि लोग सिरप यूज करते हैं और एलोपैथिक सिरप यूज करते हैं, उनको रिस्पांस नहीं मिलता है और उसके बाद वो आयुर्वेदिक की तरफ खींचते हैं, आयुर्वेदिक की तरफ जाते हैं, तो जिसमें वो सीतोपलाद चूर्ण और मधु मिलाकर खाते हैं और सोचते हैं कि हमारी खांसी ठीक हो जाएगी। तो सेम उसी का कंपोजिशन है ये हनी टच मधुवाड़ी नाम से डाबर कंपनी का। इसमें भी सीतोपलाद और मधु का जो है मिश्रण है, दोनों मिलाया गया है, जो कि एक अलग पैक में दिखेगा दोस्तों, हनी टच मधुवाड़ी के नाम से। अगर इसके फायदे में बारे, ये आयुर्वेदिक, पूर्णतः आयुर्वेदिक जो है ये सिरप है, ये खांसी के लिए। ठीक है दोस्तों, अगर फ़ायदे के बारे में बात कर लेते हैं, इसके जो हमको उपयोग करना है, यूजेज इसके क्या है। देखिए, अगर सूखी खांसी है तो आप यूज कर सकते हो, बलगम वाली खांसी है तब भी आप यूज कर सकते हो। वहीं पर दोस्तों, अगर आपको गले की खराश है तब भी यूज कर सकते हो, सर्दी जुकाम है तब भी यूज कर सकते हो आप, और छाती में अगर कफ जम गया है तब भी ये रिस्पॉन्स करेगा हनी टच मधुमाड़ी। ठीक है। और अगर इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करें, इसमें सामग्री क्या क्या देखने को मिलती है, तो सबसे पहले हनी है यानी शहद है। दूसरा इसमें जो है सीतोपलाद चूर्ण जो मैंने आपको बताया है। तीसरा इसमें वंशलोचन है। चौथा इसमें इलायची है। पांचवा इसमें दालचीनी है। छठवां पिपली है जो सीतोपलाद चूर्ण का हिस्सा होता है। अगर इसके फायदे के बारे में बात कर लेते हैं, क्या क्या फ़ायदे हमको मिलते हैं अगर हम हनी टच मधुवाड़ी का यूज करते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो गले की खराश कम करने में काफ़ी ज़्यादा ये मदद कर देता है। खांसी की तीव्रता कम करता है। बहुत ज़्यादा जो खांसी लगातार आती रहती है, उनकी तीव्रता को ये कम करता है। कफ निकालने में काफ़ी मदद करता है। बच्चों और वयस्कों दोनों के लिए ये यूज होता है। ये सबसे बड़ी बात जानना आपको ज़रूरी है कि बच्चों को भी दे सकते हैं और बड़े को भी दे सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब बात कर लेते हैं डोजेज के बारे में, क्या खुराक इसका है, कैसे इसको यूज करेंगे। तो दोस्तों, इसका खुराक यही है कि आपको, अगर वयस्क हैं, पुरुष हैं, तो आपको 1 चम्मच दिन में 3 बार, यानी 5 ml का चम्मच होता है, दिन में 3 बार लेंगे तो 15 ml इसका डोज हो जाएगा। और वहीं पर बच्चे हैं तो आधा चम्मच दिन में 2 बार या 3 बार आप दे सकते हो, बिल्कुल निश्चिंत होकर, क्योंकि पूर्णतः आयुर्वेदिक है, कोई नुकसान इसके देखने को नहीं मिलते हैं। दोस्तों, अगर साइड इफेक्ट्स के बारे में बात करते हैं तो साइड इफेक्ट्स तो पहली बात तो पूर्णतः आयुर्वेदिक है, डाबर कंपनी पेटेंट और ब्रांड है, तो ये नुकसान तो नहीं करती है। बट अगर दोस्तों आपको शुगर है, कोई भी पेशेंट अगर शुगर है उसको, यानी उसको डायबिटीज़ है, तो वो इससे थोड़ा सा सावधानी रखे। और अगर किसी कंटेंट से एलर्जी हो मधु वगैरह से, तो आप यूज ना करें। हालांकि मधु से किसी को एलर्जी नहीं होती है, पूर्णतः आयुर्वेदिक है, कोई नुकसान देखने को नहीं मिलता है और ये पूरी तरह सुरक्षित मानी जाती है। बट क्या है, शर्करा यानी जो चीनी होती है, उसकी वजह से मधुमेह, जो जो शुगर से प्रभावित हैं, उनके लिए थोड़ा सा दिक्कत दोस्तों देखने को मिलती है। ठीक है। अगर यदि खांसी, गले में जो खराश आपको देखने को बहुत ज़्यादा मिलता है, सर्दी जुकाम भी है, तो डाबर हनी टच मधुवाड़ी एक अच्छा विकल्प आपके लिए साबित हो सकता है। या अगर खांसी 2-3 सप्ताह में नहीं जा रही है, आप अंग्रेजी सिरप और कई सिरप यूज करके थक जा रहे हो, टेबलेट भी खा रहे हो, तो हनी टच मधु वाड़ी आप एक बार ज़रूर यूज करो। डाबर कंपनी का है, जो कंपोजिशन मैंने आपको बताया है वो इसमें जो है मिला हुआ है दोस्तों। ठीक है। वहीं पर हम बात करें तो इसकी क्या एमआरपी है, तो देखिए इसकी एमआरपी 125 रुपया है, जो किसी भी मेडिकल पे आसानी तरीके से आपको मिल जाएगा, जो कि डाबर कंपनी का ही है और इसका नाम है हनी टच मधुवाड़ी। ठीक है। ये डाबर कंपनी द्वारा बनाया गया आयुर्वेदिक खांसी के लिए हनी युक्त आयुर्वेदिक औषधि है दोस्तों। ठीक है। तो हनी टच मधुवाड़ी के बारे में अगर हमारे द्वारा दी गई जानकारी से संतुष्ट हैं, तो प्लीज़ हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाऊं तो सबसे पहले आपके पास पहुंचे। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।